हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग हिलग्रोव से आई सोल्डिंग आयरन। हम इसको अभी करेंगे अनबॉक्सिंग। हमने इसको फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था 13 तारीख को। 5 दिन के अंदर डिलीवरी कर दिया हमारे घर पे। तो चलिए इसको करते हैं अभी अनबॉक्सिंग करने के बाद इसमें क्या क्या सामान देखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, आपको कैसा लगा इस अनबॉक्सिंग?
अगर आपको भी इसका ज़रूरत है तो आप भी इसका ऑर्डर कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से। अगर आप इसका ऑर्डर कर सकते तो हमारे लिंक से ऑर्डर कर लेना, हम इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे देंगे, तो वहाँ से भी आप इसका ऑर्डर कर सकते हैं। इसका कीमत ज़्यादा नहीं है, लगभग 340 रुपया, 339 में इसका पूरा सामान आ सकता है।